ପିଲା ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ 5B ର 7 ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କରିଥିଲେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ 8 ନମ୍ବର କୋଉଥିରୁ କରିବା। 8 ନମ୍ବର ଗଣିତ ଦେଇଛି, 2ଟି ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଯଥାକ୍ରମେ 42 ସେମି ଓ 56 ସେମି, ଅନ୍ୟ ଏକ ତୃତୀୟ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ପ୍ରଥମୋକ୍ତ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳର ସମଷ୍ଟି ସହିତ ସମାନ ହେଲେ ତୃତୀୟ ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ନିରୂପଣ କର। ତାହେଲେ ମୁଁ 2ଟା ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଦେଇଦେଲା। ଆମେ ଲେଖିବା ପ୍ରଥମେ 8 ନମ୍ବରରେ, ଲେଟ୍ ବୃତ୍ତଦ୍ୱୟର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କ୍ୟାପିଟାଲ ଆର୍ ଓ ସ୍ମଲ ଆର୍। କ୍ୟାପିଟାଲ ଆର୍ ଆମକୁ ଦେଇଦେଇଛି, ସ୍ମଲ ଆର୍ ମଧ୍ୟ ଦେଇଦେଇଛି। ତାହେଲେ ଆର୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 56 ସେମି, ଆଉ ଗୋଟେ ଆର୍ ଦେଇଛି ଆମକୁ କେତେ, 42 ସେମି। କହୁଛି 2ଟାଙ୍କ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳର ସମଷ୍ଟି ଯେତିକି ହବ ସେଇଟା ଆଉ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସହିତ ସମାନ, ବୁଝିହେଲା। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କଣ ଜାଣିଲେ ନା, ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଆମେ ଏଠି ଆମେ ଲେଖିଦେଇପାରିବା ଆଉଥରେ, ନହେଲେ ତୃତୀୟ ଆଉ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଅଛି, ତାହେଲେ ଲେଟ୍ ତୃତୀୟ ବୃତ୍ତ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ସମାନ ଆର୍ ୱାନ୍, କାରଣ ଯେହେତୁ କ୍ୟାପିଟାଲ ଆର୍ ନେଇଯାଇଛନ୍ତି ଆର୍ ୱାନ୍ ବୋଲି ଆମେ ନବା। ତାହେଲେ ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ପାଏ ଆର୍ ୱାନ୍ ର ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ପାଏ ଆର୍ ର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ପାଏ ଆର୍ ର ସ୍କୋୟାର। ଅର୍ଥାତ୍ ଏଇ ଯୋଉ ଛୋଟ ବୃତ୍ତ ଦୁଇଟାଙ୍କଟି ଦେଲା, ସେ 2ଟାଙ୍କ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳର ସମଷ୍ଟି ତୃତୀୟ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସହିତ ସମାନ। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠି ଆମେ କଣ କରିପାରିବା ନା, ପାଏ ଆର୍ ୱାନ୍ ର ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ପାଏ କମନ୍ ଗଲା ଆର୍ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର, ଉଭୟ ପଟରୁ ଆମେ ଆର୍ ପାଏ କାଟିଦେଲେ। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠି କଣ ଆସିଲା ଲକ୍ଷ୍ୟ କର, ତାହେଲେ ଆର୍ ୱାନ୍ ର ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏଠି ଆର୍ ମୂଲ୍ୟ କେତେ, 56, 56 ର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ 42 ର ସ୍କୋୟାର। ତାହେଲେ ଆର୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 56 ର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ 42 ର ସ୍କୋୟାର ରୁଟ୍ ଓଭର। ଆମେ ଏଠି 56 ର ସ୍କୋୟାର ବାହାର କରିବା, 42 ର ସ୍କୋୟାର ବାହାର କରିକି ତାର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧକୁ ନିରୂପଣ କରିବା। ତାହେଲେ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ଆର୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 56 ର ସ୍କୋୟାର ଆମେ ବାହାର କରିଦେବା 3136 ପ୍ଲସ୍ 42 ର ସ୍କୋୟାର ବାହାର କରିଦେବା 1764 ର ରୁଟ୍ ଓଭର। ତାହେଲେ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ଏଇଟା କେତେ ହେଲା, ମିଶାଇଦେଲେ 4900 ର ରୁଟ୍ ଓଭର, ଯୋଉଟା ହେଲା 70। ତାହେଲେ ଆମେ ପାଇଗଲେ 70, ଯୋଉଟା ଆମ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଥିଲା ତୃତୀୟ ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କେତେ, ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ବାହାରିଗଲା ଆମର 36 ସେମି, ସରି 70 ସେମି। ତାପରେ ଆମେ ଆସିବା 9 ନମ୍ବର ଗଣିତକୁ। 9 ନମ୍ବର ଗଣିତ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେଇଛି, ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର ଗୋଟିଏ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସହିତ ସମାନ ହେଲେ ସେମାନଙ୍କର ପରିସୀମାର ଅନୁପାତ ନିରୂପଣ କର। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେଲା, ଗୋଟିଏ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସହିତ ସମାନ। 9 ନମ୍ବରରେ ଗୋଟିଏ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସମାନ ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ। ଆଚ୍ଛା ପିଲା, ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କ'ଣ, ବାହୁର ସ୍କୋୟାର ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେଲା ପାୟାର ସ୍କୋୟାର। ତାହେଲେ ଏ ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ପାୟାର ସ୍କୋୟାର। ତାହେଲେ ଏ ସମାନ କେତେ ହେଇଯିବ, ରୁଟ୍ ଓଭର ଅଫ୍ ପାୟାର ସ୍କୋୟାର, ଯୋଉଟାକି ରୁଟ୍ ପାଏ ଇଣ୍ଟୁ ଆର୍ ହେଲା। ପଚାରିଛି ଆମକୁ କୌଣସି ବାହାର କରିବା ପାଇଁ, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କହିଛି ସେମାନଙ୍କର ପରିସୀମାର ଅନୁପାତ ନିରୂପଣ କରିବା। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବର୍ଗ ବାହୁ ବାହାରିଲା ଏତିକି ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର, ତାହେଲେ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର ପରିସୀମା ସମାନ 4 ଗୁଣନ ବାହୁ ବା 4 ଗୁଣନ ଏ, ଯୋଉଟାକି 4 ଗୁଣନ ଏ ଜାଗାରେ ଆମେ ଏଇଟା ପକେଇଦେବା ରୁଟ୍ ପାଏ ଆର୍, ଯୋଉଟା ହେଲା 4√r। ତା ପରିସୀମା ବାହାରିଗଲା, କାହାର କାହାର ଅନୁପାତ ପଚାରୁଛି ମତେ, ବୃତ୍ତର ଆର୍। ତାହେଲେ ବୃତ୍ତର ବର୍ତ୍ତମାନ ପରିସୀମା କେତେ, ବୃତ୍ତର ପରିସୀମା ସହ କଣ କହିଲେ କଣ ବୁଝିବା ଆମେ ନା, ବୃତ୍ତର ପରିଧି, ପରିସୀମା କହିଲେ 4 କଡ଼ଟା, ତାହେଲେ ବୃତ୍ତର 4 କଡ଼ କହିଲେ ତା ପରିଧି। ତାହେଲେ ବୃତ୍ତର ପରିସୀମା ସମାନ 2πr ହେଇଗଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନୁପାତ କେତେ ହେଲା, ଅନୁପାତ ସମାନ 4√r / 2πr। ଏଇଟା ଏଠି କଟିଲା କେତେ ହେଲା 2, ଏଠି ଆର୍ କୁ ଆର୍ କଟିଗଲା, ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିଦେବା ଏଠି ରୁଟ୍ ପାଏ ଏଠି ପାଏରେ ଗଲା, ରୁଟ୍ ପାଏ ରହିଲା, ଆଉ କେତେ ରହିଲା 2√r, ଯୋଉଟା ହେଲା 2:√r। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେମାନଙ୍କର ପରିସୀମାର ଅନୁପାତ ବାହାରିଲା 2:√r। ଇଏ ଥିଲା 9 ନମ୍ବର। 10 ନମ୍ବର ଗଣିତ ଦେଲା, ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ 5 ସେମି, ଏହାର 9 ଗୁଣ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ବିଶିଷ୍ଟ ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କେତେ, ଗୋଟେ ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଦେଇଛି ମୁଁ 5 ସେମି, ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ 5 ସେମି। ତାହେଲେ ବୃତ୍ତର
व्यासार्ध समान स्मॉल आर समान 5% क्वेश्चन कहला यार 9 गुण क्षेत्रफल त माने आ क्षेत्रफल टा बाहर कर दबा त 9 गुण बाहर करबा जति गबा सेटा उत्तर क्षेत्रफल तले क्षेत्रफल समान 10 नंबर क्षेत्रफल समान पाया स्क्वायर जोटा पाई इनटू 5 रो स्क्वायर जोटा 25 पाई कला ए जो क्षेत्रफल टा बाहरिला आर 9 गुण क्षेत्रफल तले एहारो 9 गुण क्षेत्रफल समान एहारो 9 गुण समान 25 पाए गुण 9 समान 225 पाए जोटा बाला एटा गुटिए वृत्तर क्षेत्रफल जत समान माने क्वेश्चन कहै छै एहारो 9 गुण क्षेत्रफल विशिष्ट वृत्तर व्यासार्ध तले वर्तमान आर 9 गुण एतिवाला तले अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन पाए बड़ आर स्क्वायर कारण सानवार नै जे त ए वृत्तर आर बड़ आर पाए बड़ आर स्क्वायर समान 225 पाए पाए को पाए हम काटि देले तले आर स्क्वायर समान 225 आर समान 225 रो रूट ओवर जोडाला 15 तले अर्थात वृत्तर व्यासार्ध होला 15 सेमी तापर हम जीवा 11 नंबर को 11 नंबर क्वेश्चन मते कोन दै छी ये प्लीज सब शॉर्ट क्वेश्चन नै जाउ छी 11 नंबर देला गोटिए वृत्तर परिधि जते एकक यहा द्वारा आबद्ध क्षेत्रर क्षेत्रफल सेति की वर्ग हेतो त माने तले लेट वृत्तर परिधि समान 2 पाई आर क्षेत्रफल समान पाई आर स्क्वायर से क्वेश्चन मत कोन कला एरा परिधि जति के कहो त क्षेत्रफल सेति के कहो तले अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन पाई आर स्क्वायर समान 2 पाई आर उभय पटर पाई काट दे परबा तबर रहला कोन आर स्क्वायर समान 2 आर एटु आर टा भी गोटे काट देले आर इज इक्वल टू 2 मतलब क्वेश्चन पचार जी कोन क्वेश्चन पचार जी हेले एरा व्यासार्ध केते व्यासार्ध भरिला आर वाला माने व्यासार्ध वाला 2 एकक तबर आसला 12 नंबर क्वेश्चन 12 नंबर क्वेश्चन हम कहला गोटिए वर्ग क्षेत्रर क्षेत्रफल सी वर्ग एकक यार अंतर्लिखित ओ परिलिखित उत्तर व्यासार्ध निरूपण कर तले वर्ग क्षेत्रर क्षेत्रफल समान सी वर्ग एकक तले वर्ग क्षेत्रर क्षेत्रफल बाहुर स्क्वायर अर्थात ए स्क्वायर समान सी ए समान केतला रूट सी एकक तले बाहु बाहर गेला अच्छा सिकला एहार अंतर्लिखित ओ परिलिखित उत्तर व्यासार्ध त माने लक्ष्य पर चित्रडा उठिए एटा जे वर्ग क्षेत्र हला ए वृत्तर व्यासार्ध पचारला आउ ए वृत्तर व्यासार्ध पचारला अंतर्लिखित ओ परिलिखित मु तुमको सूत्र पढ़े थी अंतर्लिखित वृत्तर व्यास सहित वर्ग क्षेत्र बाहु समान तारे एहार अंतर्लिखित वृत्तर व्यास समान वर्ग क्षेत्र बाहु तार अंतर्लिखित व्यास केते बाहु गुटा केते 2 आर समान ए जोड़े रूट सी समान रूट सी तले आर समान केते हला रूट सी बाय 2 तले अंतर्लिखित वृत्तर व्यासार्ध पाई होला में सेमदी परिलिखित वृत्तर व्यास परिलिखित वृत्तर व्यास समान वर्ग क्षेत्रर कर्ण परिलिखित वृत्तर व्यासटा वर्ग क्षेत्रर कर्ण सहित समान देखो तले जोटा हला 2 आर समान वर्ग क्षेत्र कर्ण सूत्र कौन रुट टू गुणन बाहू जेहतु बाहू बाहर रुट सी तक रुट टू इंटु रुट सी आर समान के रुट टू इंटु रुट सी बाय 2 जो कटिगला रुट टू जो रुट ओवर सी बाय 2 तेल अंतर्लिखित उत्तर व्यासार्ध दे रुट सी बाय 2 परिलिखित उत्तर व्यासार्ध दे रुट ओवर सी बाय 2 तापर हम जीवा 13 नंबर गणित 13 नंबर आमको देला प्रमाण कर गोटे वृत्तर क्षेत्रफल गोटे समबाहु त्रिभुजर क्षेत्रफल सहित समान हेले वृत्तर व्यासार्ध और त्रिभुजर बाहुर दैर्घ्यर अनुपात तले प्रथम हम कोण देला आगे देखि देबा जे गोटे वृत्तर क्षेत्रफल गोटे समबाहु त्रिभुजर क्षेत्रफल सहित समान ताहले लेट वृत्तर व्यासार्ध आर समबाहु त्रिभुजर बाहु हेला ए तले वृत्तर क्षेत्रफल समान पाई आर स्क्वायर
समबाहु त्रिभुजर क्षेत्रफल समान रूट थ्री बाय फोर ए स्क्वायर सूत्र सब मु प्रथम वीडियो तुम कति पठे थी से कहला दिटा समान तले अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन पायर स्क्वायर समान रूट थ्री बाय फोर ए स्क्वायर बर्तमान मुझे कौन करी लिखिपर ए स्क्वायर टाइप हरा हो गला पायटा सेपट जाए हरा हो रूट थ्री बाय फोर पाय जदि एपटर मुझे स्क्वायर उठे दिए आर बाय ए जोटा कि रूट थ्री बाय फोर पायर रूट ओवर तेल मतलब क्वेश्चन पचार पचार वृत्तर व्यासार्ध और त्रिभुजर बाहूर अनुपात यहाँ वृत्तर व्यासार्ध त्रिभुजर बाहू आर इज टू ए समान रूट ओवर रूट थ्री बाय फोर पाय आ तले किसी ना इज टू वन जोटा कि आमको प्रमाण करने को ये आमर तेरह नंबर गणित बर्तमान आम जा चौदह नंबर को चौदह नंबर गणित देखिए गोटे अर्धवृत्ताकार क्षेत्र परिसीमा दुईश बावन सेमी हेले यार क्षेत्रफल के मैंने आमको अर्धवृत्तर परिसीमा देदे अर्धवृत्तर परिसीमा समान दुईश बावन सेमी तेल अर्धवृत्तर परिसीमा सूत्र आम जानते कौन आर इंटू पाए प्लस टू तेल आर इंटु पाए प्लस टू इज इक्वल टू दुईश बावन तेल यू समाधान करवा आर इंटु बैश बाय सात प्लस दुई सामान दुईश बावन तेल आर इंटु ये लस गला सात जोटा बैश प्लस चौदह दुईश बावन तेल आर इंटु छतीस बाय सात सामान दुईश बावन आर इज इक्वल टू दुईश बावन इंटु सात बाय छतीस आम काटिद जदि आम नौ काटती नौ चौ छतीस नौ दिल अठर नौटा बास्तरी चार काटे सात सात अणचाश आर पाइगले अणचाश से पचार कौन तर क्षेत्रफल के अर्धवृत्तर क्षेत्रफल सूत्र आम जानते हाफ पायर स्क्वायर ताले यार क्षेत्रफल सामान वन बै टू पायर स्क्वायर स्मल आर नहीं स्मल आर ना हाफ इंटु बैश बाय सात इंटु अणचाश स्क्वायर एगार जोटा एगार बाय सात इंटु अणचाश इंटु अणचाश काटदे सात तापर आम देखू गुण देखी लिखिद ये चौदह नंबर गणित बर्तमान जी आम पंदर नंबर गणित पंदर नंबर गणित आमको गोटे अर्धवृत्तर परिसीमा व्यास अपेक्षा चौरालीस मीटर अधिक हेले अर्धवृत्तर क्षेत्र क्षेत्रफल के धर गोटे अर्धवृत्तर परिसीमा व्यास अपेक्षा चौरालीस मीटर अधिक अर्धवृत्तर परिसीमा कौन जान लें आर इंटु पाए प्लस टू यहाँ व्यास अपेक्षा माइनस व्यास समान चौरालीस यहाँ को समाधान कर आर पाई कारण से कहे अर्धवृत्तर परिसीमा व्यास अपेक्षा चौरालीस मीटर अधिक अर्धवृत्तर परिसीमार व्यास को फेड़ी देवा चौरालीस मीटर रहा जोटा है एटा गुणीदेले पायर प्लस टू आर माइनस टू आर सामान चौरालीस टू आर को टू आर कटिगला बैश बाय सात आर सामान चौरालीस आर इज इक्वल टू चौरालीस इंटू सात बाय बैश दुई हो गला सात दुले चौदह तेल अर्धवृत्तर परिसीमा आम पाइले चौदह सरी व्यासार्ध पाइले चौदह मीटर पचार कौन ना क्षेत्रफल क्षेत्रफल सामान हाफ पायर स्क्वायर जोटा वन बाय टू इंटु बैश बाय सात इंटु चौदर स्क्वायर दूर गले एगार एगार बाय सात इंटु चौदह इंटु चौदह सात तापर आपको गुड़ी तुम लिखिद ये गला पंदर नंबर बर्तमान जीवा षोह नंबर गणित षोह नंबर गणित आम पे गोटे अर्धवृत्ताकार पड़िया क्षेत्रफल सतैश बास्तरी वर्ग मीटर यही पड़िया को बाड़ द्वारा आबद्ध करने को मीटर प्रति सैंतीस पैसा हिसाब से कत खर्च हे तार क्वेश्चन मत कौन देला अर्धवृत्तर क्षेत्रफल हाफ पायर स्क्वायर टा देदेला पचारा चारिपट बाड़ देवी चारिपट मान परिसीमा दरकार मोर परिसीमा दरकार मत आर टा दरकार अर्धवृत्तर क्षेत्रफल मुझ आर पाई अर्धवृत्ताकार पड़िया क्षेत्रफल देला सतैश बास्तरी तेल आम कौन देला ना हाफ पायर स्क्वायर इज इक्वल टू सतैश बास्तरी वन बै टू इंटु बैश बाय सात इंटु आर स्क्वायर इज इक्वल टू सतैश बास्तरी दूर काटे एगार आर स्क्वायर सामान
7772 into 7 by 11. Katle 11 dule 22. Aba bolila 5 11 5 55 11 dule 22. Tala r is equal to 252 into 7 ro root of 252 jodi ame kattiba dure karle 100 sorry 1 2 dule 200 pun dure karle 7 karle 9 3 karle 3 tala bartan eta keta asila dekho 2 ta 3 gote 2 ta 2 gote 3 dule 6 gote 7 jani parlo 42 r paiyola ame 42 पचारा मु कौन पचार वर्ग मीटर को सरी मीटर को 37 पैसा हिसाब परिसीमा बार कहते परिसीमा सामान आर इंटू पाए प्लस टू आर के बाहर बयालीस इंटु बैश बै सत प्लस दुई जो बयालीस इंटु बैश प्लस चौदह काटिद छु छतीस पुणि दे 216 मीटर वर्ग मीटर केते खर्च होउछि 37 पैसा 216 मीटर जति खर्च होबे सेति के अपन ताले वर्ग मीटर को सॉरी वर्ग मीटर नै खाली मीटर को 37 पैसा हिसाब रे खर्च हेबो समान 216 गुणन 37 जति गेला सेति पैसा भए त टंका रे करि करबो ये थिला हमरो 16 नंबर गणित तापर क्वेश्चन आसला 17 नंबर गोटे वृत्ताकार रास्तार बाहर और भितर वृत्तर व्यास यथाक्रमे 56 सेमी और 42 सेमी है रास्ताटर क्षेत्रफल के वृत्ताकार रास्ता मानते बड़ाकार रास्ता आसीगला बड़ाकार रास्तार आमको कौन कौन से देला मैं धारा ये लिखुनि बड़ा कौन कौन देला रास्तार बाहर भितर व्यास तमाने बड़ डी आ छोट डी देदेला आमको डी देला 56 जार आठ हूँ 56 बै 2 28 आउ गोटे आमको कौन देला स्मॉल डी दे देला 42 जार आर हूँ 42 बै 2 समान है 21 दुटा का आरम पाईगले पचार रास्तार क्षेत्रफल अर्थात बलर क्षेत्रफल मुझे सूत्र पढ़े थी बलर क्षेत्रफल सूत्र हूँ पाए इंटु आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर वृत्ताकार रास्तार क्षेत्रफल सामान पाए आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर ताले 22 बाय 7 इंटु 28 रो स्क्वायर माइनस 21 रो स्क्वायर जोटा 22 बाय 7 इंटु 28 रो स्क्वायर 784 आर स्क्वायर है 441 ताले 22 बाय 7 इंटु एटा फेड़दे 343 सात गले 728 सात नुआ 63 तापर 22 इंटु 49 ये थी आमर ये गला 17 नंबर गणित आम नेक्स्ट क्लास रे 18 नंबर कथुरु आलोचना।